बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू शीज़ कुकिंग कॉर्नर। तो क्या हाल है आप सबके, कैसे हैं आप सब। तो जी आज हम बहुत ही ज़बरदस्त आपके लिए कहवा लेकर आए हैं। आपको पता है कि आजकल बहुत ज़्यादा स्मोक है जो फ़ज़ाई आलूदगी की वजह से होती है, जिससे चेस्ट इन्फेक्शंस हो रहे हैं, गले इन्फेक्शंस हो रहे हैं और सांस लेने में मुश्किल होती है। तो इन तमाम मसाइल का हल जो है इस एक कहवे में। अगर मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती है तो लाल सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कीजिएगा, साथ में बेल आइकन ऑल पे प्रेस कीजिएगा। इससे ये होगा कि सबसे पहले मेरी रेसिपीज आपको मिल जाएंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।